हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब गाइस? होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नेक मसाज। जी हाँ, आज मैं करने वाली हूँ नेक मसाज। वैसे ये वाला वीडियो मैं बना चुकी हूँ, लेकिन आज मैं पार्ट 2 करने वाली हूँ। आज मैं आपको बताऊँ कि मैं अपने गले की मसाज किस तरह से करती हूँ। जब भी हमारे नेक में दर्द होता है या फिर रात में हम इधर उधर सर करके लेट जाते हैं, जिससे हमारे दर्द में बहुत ज़्यादा पेन होता है और हम अपने गर्दन को इधर उधर घुमा नहीं पाते। अगर हम ऐसे करते तो भी हमें दर्द होता है, ऐसे करते तो भी दर्द होता है। तो गाइज, आज मैं आपको बताऊंगी कि जब भी आपके गले में दर्द हो, गर्दन में दर्द हो, किस तरह से आप अपने इस दर्द को ठीक करें। ओके गाइज, तो देखिए, मैंने अपने पूरे बालों को इस तरह से जूड़ा बना लिया है। आज मैंने इस तरह से जूड़ा बनाया है। दिख रहा है गाइज आपको कैसा है ये? मैंने अपनी बन में, हेयर बन में छोटे छोटे जैसे स्टोन वाले जो पिन होते हैं वो भी लगाए हुए हैं। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम ऑयल ले लेंगे। ऑयल हम कोई भी ले लेंगे। अगर आपके पास जेल है, जो पेन वाला जेल होता है, वो आप ले लीजिए, नहीं तो आप ऑयल ले लीजिए। मैंने ये कोकोनट ऑयल लिया है। ओके, मैं कोकोनट ऑयल से करूँगी, तो थोड़ा सा ऑयल लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी है तो अभी बहुत चिपचिपाहट भी बहुत ज़्यादा होगी। तो ठीक है, हम सबसे पहले लेंगे ऑयल। ऑयल को ले लिया है। अब हम अपने गर्दन में इस तरह से ऐसे नीचे की साइड हाथ को हम थोड़ा टाइट चलाएंगे, हल्का। बहुत ही आराम मिलता है इस मसाज से। थोड़ी सी मैं एक्सरसाइज भी आपको बताती हूँ कि हमें गर्दन की एक्सरसाइज किस तरह से करनी चाहिए। इस तरह से 10 टाइम्स हमें इस तरह से करना है। अपनी इन फिंगर से इस तरह से 10 टाइम्स करना है गाइस। बैक पर बताते हैं हम आपको। ऑयल लेंगे थोड़ा सा, ऐसे गर्दन पे ऐसे पकड़ते हुए ऐसे खींचेंगे और सर को अपने इस तरह से नीचे की साइड करेंगे, ऐसे करेंगे। इस तरह से करेंगे हम। और अब हम फिर से गर्दन को अपने हाथ से इतनी अच्छे से नहीं हो पाती, कोई और अगर करता है तो बहुत ही अच्छे से हो जाती है। मैं आपको जब मेरी सिस्टर मुझे नेक मसाज देगी तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी कि वो बहुत ही अच्छे से करी है। तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी गाइस। और इससे ना हमारी गर्दन का शेप भी बहुत ही अच्छा होता है। आपने देखा होगा जब छोटे बच्चे होते तो हम उनकी गर्दन को से उठाते हैं ना, जिससे उनकी गर्दन ऐसे चिपक ना जाए। उनकी गर्दन को हम इस तरह से पकड़ के उठाते हैं, इसीलिए करते हैं कि उनकी गर्दन का शेप अच्छा हो जाए। इससे ऐसे अगर हम भी करेंगे तो हमारी गर्दन का शेप भी अच्छा हो जाएगा। मैंने अभी की बहुत ही की है इस तरह से मसाज। और अभी की मालिश पता है, मैंने बहुत ही ज्यादा, मतलब एक दिन में मैं अभी की मालिश 3-3, 4-4 बार करती थी। और यकीन मानिए, अभी मेरा सिर्फ 9 से 10 महीने में चलने लगा था, मतलब दौड़ने लगा था 10 महीने में। तो ये बहुत अच्छे से दौड़ता था है। बस
10 टाइम्स करना है, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि अपने हाथ से इतना नहीं हो पाता है। और अब हम आपको एक्सरसाइज बताते हैं, ऐसे करेंगे ऐसे। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 टाइम्स हम इस तरफ भी करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ओके, आगे की तरफ भी हम 10 टाइम्स करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। 10 टाइम्स चारों तरफ हमें 10 टाइम्स करना है। उसके बाद गर्दन को 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। टाइम होगा, जैसे घुमाना है ना। इसी तरह से हमने अपनी गर्दन की मसाज कर ली है। पूरे ऑयल देखिए पूरा सूख गया है। मैंने अच्छे से टाइट हाथ से इसको इस तरह से मसाज दी थी गर्दन को। सो गाइस, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, लव यू ऑल।